कोविड-19 तो सबको पता ही होगा। सबको तो दवाई खाकर ठीक भी हो जाती है, बट खांसी जो है वो खत्म ही नहीं होती। इसलिए होम रेमेडी एक है, मेरे मम्मा मेरे पापा के लिए बनाती है और मैं उसको बना के आपको दिखाऊंगी कैसे बनाना है। ओके, लेट्स स्टार्ट। ये तुलसी का पत्ते है, यहाँ से काम। ये रहा तुलसी, ये रहा हनी, ये रहा गरम पानी। कितना मिक्स करना है। ये गरम पानी है और थोड़ा सा गरम पानी मिला देती हूँ मैं। दबाई दूंगी। देखो मैंने इस तरह से बना लिया है और आपको भी इस तरह से बनाकर आपको पापा को, मम्मा को, ब्रदर को, सिस्टर को सबको खिला सकते हो। मैंने इसलिए बनाया है कि मैं जब भी शादी करूंगी, यहाँ से दूर जाऊंगी, तब मुझे ये वीडियो देखकर याद आ जाएगी और मेरे हस्बैंड को मैं खिला दूंगी।